हेडक्वार्टर एन सी सी नागपूरद्वारे कारगिल विजय दिनाचं आयोजन विश्वेश्वरय्या नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ टेक्नॉलॉजी नागपूर येथील ऑडिटोरियममध्ये मुख्यालय एन सी सी नागपूरद्वारा कारगिल विजय दिवसाचा रौप्य महोत्सव कार्यक्रम नुकताच साजरा केला गेला यावेळी मुख्य अतिथींना कॅडेट्सद्वारा मानवंदना दिल्या गेल्या दीपप्रज्वलनानंतर प्रज्वलनानंतर कॅडेटद्वारा सांस्कृतिक कार्यक्रमाची प्रस्तुती दिली गेली स्लाईड शोद्वारा एकोणाशे नव्याण्णवच्या कारगिल युद्धाचा वृत्तांत प्रस्तुत करण्यात आला कार्यक्रमित जवरपास विविध कॉलेजेस मधुन पांचे पेक्षा जास्त कैडेट तसेस अधिकारी सहभागित मैं कर्नल विकास चंद्र शर्मा मैं सीओ ट्वेंटी महाराष्ट्र बटालियन एन सी नागपुर में पोस्टेड हूँ हमारे पास तकरीबन बाईस स्टूडेंट्स हैं अलग अलग इंस्टीट्यूशंस के इसमें सीनियर डिवीज़न और जूनियर डिवीज़न के लड़के लड़कियां सभी हैं मेरे पास ऑलमोस्ट 40 इंस्टीट्यूशन हैं जिनके बच्चे हमारे साथ जुड़े हुए हैं 26 जुलाई कारगिल दिवस के के अवसर पर मैं इस नई यंग जनरेशन को ये याद दिलाना चाहता हूँ कि हमारे कारगिल की ग्लेशियल हाइट्स के ऊपर हमारे ऑफिसर्स जे जवानों ने जो कारनामा करके दिखाया है वो पूरे दुनिया में अद्वितीय है हम जब जूनियर कमांड कोर्स कर रहे थे तो यूएस आर्मी के एक जनरल आए थे और वो हमसे पूछते थे मैं खुद एक कारगिल वॉर का पार्टिसिपेंट हूँ जिसमें कि मैं फॉरवर्ड ऑब्जर्वेशन ऑफिसर रहा कम से कम आठ अटैक्स में मैं गया हूँ खुद फिजिकली उसमें पार्टिसिपेट किया है बहुत सारी लाशें ढोई हैं लेकिन मैं आज के यूथ को यही संदेश देना चाहता हूँ कि जो हमारे को ये इंडिपेंडेंस मिली है उसको काफ़ी संभाल के रखने की ज़रूरत है और हमें कारगिल दिवस ऐसे कोई भी अवसर हैं उसमें अपने इस रिजॉल्व को और ज़्यादा मजबूत करना है कि हमें देश के लिए काम करना है और वो जो शहीद हैं जिनके जिनके कारण ये हमारे आज़ादी मिली है उनकी शहादत को आ, मतलब वेस्ट नहीं होने तो लोग पूछते थे कि आपको ऐसा क्या दिया गया आपकी तो तनख्वाहें भी बहुत कम हैं हमने जब यूएस आर्मी वाले अफसर जैसे उससे पूछा कि ऐसे कंडीशन में आप क्या करेंगे तो उन्होंने साफ मना कर दिया उन्होंने कहा नहीं हम तो कहेंगे उसको हवाई जहाज़ से बॉम्ब से उड़ा दीजिए हम तो ऐसी कंडीशन में जा ही नहीं सकते अट्ठारह हज़ार उन्नीस एयरफोर्ट की ऊंचाई पे ऊपर से एम्बेडेड मतलब बंकर के अंदर बैठा हुआ दुश्मन जिसके पास पूरे हथियार हों यानी 100 परसेंट अपनी मौत को दावा देने की बात है लेकिन हमने उस हाइट पर भी जाके दुश्मन के दांत खट्टे किए और अपनी मातृभूमि की जितनी भी पिक्स थी उनको सबको जीता ये इंडियन आर्मी को सलूट है हमारे जवान जैसे उस ऑफिस की शहादत को सलूट है और हम इतना ही बोल सकते हैं कुछ बात है कि हस्ती मिट्टी नहीं हमारी सदियों रहा है दुश्मन दौरे जहाँ हमारा सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा प्रतिनिधि अनिल बाल पांडे एन टीवी न्यूज़ मराठी नागपुर